हलो फ्रेंट्स वेलकम अगेन, मैं हूँ अर्पित और आज हम इंडिया के जिस वन आप दा फाइनस्ट इंग्लिश राइटर की बायग्राफी को डिसकस करेंगे वो है राजा राओ, तो आएए चलिए शुरू करते हैं राजा राओ का जन 1908 में दक्षर भारत के करनाट का राज में हुआ था, वह एक करनाड़ा ब्रामिड फैमली से बिलॉंग करते थे और उनके पिता हैदराबाद में करनाड़ा लेंग्विज के प्रोफेसर थे Undergraduate Studies के लिए राओ University of Madras गए और इसके बाद literature से post graduation करने के लिए उन्होंने फ्रांस के Montpellier University में admission लिया इसके अलावा उन्होंने सारबॉन से French language की भी पढ़ाई की राजा राओ ने 1931 में magazines और journals में अपनी stories पब्लिश करना शुरू किया था उनकी पहली novel कांतापूरा 1938 में पब्लिश हुई अगले साल वो इंडिया वापस आकर आजादी के आंदोलन से जुड़ गए यहां राजा राओ ने जवाहरलाल नहरू और इंदिरा गांधी के साथ काम किया और अपने गुरू श्री आत्मानंद का अनुसरण किया जिनसे उनकी मुलाकात त्रिवेंद्रम में हुई थी जो की केरला में स्थित है 1966 से 1983 के बीच राजा राओ USA में रहे यहां वो University of Texas में Indian philosophy पढ़ाते थे राजा राओ ने अपने सभी literary works English language में लिखे हैं उनके प्रमुख novels में The Serpent and the Rope, The Cat and Shakespeare और The Chess Master and His Moves शामिल है इसके अलावा उनकी प्रमुख short stories में नाम आता है A Client, The Cow of the Barricades, The Policeman and the Rose, Jupiter and Mars और The Writer and the Word 1992 में राजा राओ को साहित अकाडमी अवार्ड से समानित किया गया The Meaning of India टाइटल से राजा राओ ने 1996 में अपनी non-fiction writing की एक series publish की सन 2000 में समवाद इंडिया फाउंडेशन ने राजा राओ अवार्ड फॉर लिटरेचर की शुरुआत की जो ऐसे राइटल्स और स्कॉलर्स को प्रदान किया जाता था जिन्होंने लिटरेचर और साउथ एशियन कल्चर के डेवलप्मेंट में योगदान दिया हो ये अवार्ड सन 2000 से 2009 के बीच साथ बार प्रदान किये गए जिसके बाद ये अवार्ड बंद हो गया 8 जुलाई 2006 को 92 साल की उम्र में राजा राओ की डेथ हो गई उन्होंने तीन बार शादियां की थी और उनका एक बेटा भी था तो दोस्तों ये थे राजा राओ अगर आपको ऐसे और वीडियो चाहिए तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को लाइक करिए आज के लिए बस इतना ही थैंक यू